Hello and welcome back to my channel Looks by Yesha. So today I am going to share my monthly favorite products from the month of May. जिन products को मैंने बहुत ही अच्छे से use करा है, जमकर use करा है May तक, till May, वो products मैं आपसे share करूँगी so that you can also get your hands on all of these products. They are kind of affordable. काफ़ी products affordable है, कुछ एक दो या तीन चीज़ें ही थोड़े से high end और expensive side पे fall करती हैं, otherwise you can easily afford all of these products. Products and if you guys enjoyed watching this video, I am going to continue this series from next month going onwards. You can support me by hitting the subscribe button down below, also the bell icon, and you can do all the good things with this channel. So without any further delay, let's just start the video. After cleansing and applying toner over my face, I am starting here with the serum. I am using here this plum serum with vitamin C. It claims that it has 15% of vitamin C, which I do agree because lately my skin काफ़ी breakout कर रही थी, काफ़ी textures आ गए थे. So मैंने इसे अपने AM और PM दोनों routine में apply करना शुरू करा है. Now you can see how glowy my skin looks. And it does perform really good on my skin. However, it claims that it meant for all skin types. Iski MRP hai 550 rupees. But you will get good discounts over Nykaa or Amazon or wherever you want to buy this from. Aapko achhe khase discounts mil jayenge ispe. Alright, next up here with me is this Bobbi Brown Face Base Moisturizer. It is a mini tub which contains 7 ml of product and iski MRP hai 990 rupees. Ispe generally aapko koi discount nahi milta hai because obviously Bobbi Brown ke products mein aur high end products mein aapko zyada discounts nahi milte hain. Only you will get good discounts during some really great sale going on Nykaa. So ये मेरे skin को काफ़ी अच्छा एक base provide करता है, मेरी skin को काफ़ी अच्छे से moisturize करता है. As I am from a dry skin zone, so मेरी skin को काफ़ी अच्छा base provide करता है for makeup. So मैंने इसको as you can see अच्छा खासा use करा हुआ है. So you can definitely invest in this mini tub. 7 ml का है, थोड़ा सा costly है I know, but हाँ, this product worth your each and every single penny. Must try moisturizer from my end. Alright, next product which I am in love with is definitely from Swiss Beauty. I am talking about its liquid concealer which is in the shade N01 warm sand. And you can see कि मैंने कितने अच्छे से अपने डार्क सर्कल्स, बहुत ज़्यादा तो नहीं है बट जो भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक एरिया है मैंने उसे इस कंसीलर से कवर करा है. सो इट वर्क्स रियली ग्रेट फॉर एवरी स्किन टाइप. इसका टेक्सचर काफ़ी स्मूथ है, ब्लेंड करने में बहुत ही आसानी होती है आपको. एंड दिस इज़ सुपर अफोर्डेबल, बिल्कुल भी कॉस्टली नहीं है. अच्छे खासे हाई एंड यू नो कंसीलर्स को मात देता है ये स्विस ब्यूटी का कंसीलर. इसके MRP है 229 रुपीज़, बट अगेन यू विल गेट दिस प्रोडक्ट ऑन डिस्काउंट एवरी टाइम. एंड दिस प्रोडक्ट इज़ जस्ट अ bombdegree.com. इट्स अ मस्ट ट्राई फ्रॉम माई साइड. नेक्स्ट प्रोडक्ट जो कि मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है, आई एम लिटरली ऑब्सेस्ड ऑफ दिस प्रोडक्ट, इज़ नन अदर देन दिस नायका ऑल डे मैट फाउंडेशन. एंड आई एम इनटू शेड बेज 06 एंड इट इज़ एन अमेजिंग फाउंडेशन. इट हैज़ दिस पम्प टू टेक आउट द प्रोडक्ट एंड इसकी MRP है सम 599 रुपीज़. जब मैंने इसे लिया था तो आई गॉट इट फॉर 504 रुपीज़ ड्यूरिंग अ सेल. इट सेज दैट इट इज़ ऑल डे मैट फाउंडेशन बट आई डू नॉट फील लाइक, क्योंकि मेरी स्किन को ये काफ़ी हाइड्रेटेड भी रखता है, काफ़ी इन द सेंस एक अच्छा हाइड्रेशन प्रोवाइड कर देता है. और मैं इस फाउंडेशन को काफ़ी यूज़ करती हूँ रेगुलर बेसिस पे, मुझे कहीं भी जाना होता है तो आई सिंपली पिक अप दिस फाउंडेशन एंड आई एम गुड टू गो. सो मेरे रेकमेंडेशन पे आप ये प्रोडक्ट ज़रूर ट्राई कर सकते हैं एंड यू कैन थैंक मी लेटर फॉर दिस. नेक्स्ट प्रोडक्ट इट्स अ कल्ट फेवरेट यू कैन से फॉर एवरी मेकअप पर्सन. एंड मेरे पास कुछ और भी रिकमेंडेशन है बट ट्रस्ट मी आई हैव हिटेड पैन ऑफ दिस प्रोडक्ट रियली वेल. आई एम टॉकिंग अबाउट दिस मेबलिन का मास्टर क्रोम फेस हाईलाइटर एंड आई एम इनटू द शेड 050 रोज गोल्ड. इसके MRP है 550 रुपीज़ बट यू विल गेट दिस प्रोडक्ट ऑन डिस्काउंट ईच एंड एवरी टाइम. यू कैन सी हाउ ब्यूटिफुल इट लुक्स ऑन माई स्किन, लाइक
इट्स नॉट अबाउट माई स्किन, सभी स्किन टोन पे ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगेगा। इसके कुछ एक दो शेड्स और आते हैं, वो मैंने ट्राई नहीं करा है बिकॉज आई एम ऑब्सेस्ड विद दिस शेड। यू कैन सी हाउ बैडली आई हैव हिटेड द पेन, स्टिल आई एम यूजिंग दिस ओनली। सो येस, डेफिनेटली ट्राई इट फ्रॉम माई साइड, इट्स अ ग्रेट ग्रेट हाईलाइटर। सो फाइनली इट्स टाइम फॉर लिपस्टिक्स। मेरे पास बहुत सारे लिपस्टिक्स हैं आप लोगों से शेयर करने के लिए, जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट है, बट आज मैं मंथली फेवरेट्स में आपसे शेयर करूँगी। एक लिपस्टिक फ्रॉम द फैमिली ऑफ ब्राउन एंड न्यूड्स और एक लिपस्टिक फ्रॉम द फैमिली ऑफ रेड एंड पिंक, sort of you know bold shades. So first of all I am going to share with you this Mars Cosmetics ka ye lip crayon which is in the shade Girls Power, and look at the pigment, it is amazing. Bahut hi smoothly glide on hota hai ye aapke lips pe, and this is an amazing lipstick if you are looking for a brown lipstick. एंड इसकी MRP आई हैव नो आइडिया, अभी इस पर मैंशन नहीं है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दे दूँगी। एंड नेक्स्ट ऐप आई हैव दिस My Glam का लिट लिपस्टिक इन द शेड क्वीन ऑफ द साउथ, एंड दिस लिपस्टिक ओ माई गॉड इज अ बॉम्ब। इसकी MRP 495 रुपीज़ है, बट यू विल गेट सम और द अदर डिस्काउंट ओवर दिस प्रोडक्ट। कभी भी आप सेल में पिक करना है एंड यू विल नॉट रिग्रेट। मैंने इसे ही ब्लश की तरह भी अप्लाई करा है एंड लिपस्टिक की तरह, तो मैं इसे हमेशा ही अप्लाई करती हूँ। ये प्रोडक्ट आपको हमेशा मेरे बैग में मिल जाएगा, एंड दिस इज़ माई गो टू लिपस्टिक फ्रॉम द फैमिली ऑफ रेड एंड बोल्ड पिंक्स। प्रोडक्ट हियर विथ मी इज फ्रॉम पर्सनल केयर विच इज़ दिस प्लम बॉडी लव मिस्ट। यू कैन से इट्स अ बॉडी मिस्ट, बॉडी परफ्यूम, वॉट एवर यू वॉन्ट यू कैन कॉल इट। इट्स इन द फ्रेग्रेंस और रेंज हवाइन रूम्बा, एंड इसकी MRP है 250 और 300 के रेंज में। ये मिनी वाला मिलता है। यू कैन सी आई एम अबाउट टू फिनिश दिस, एंड दिस स्मेल्स डिवाइन। आई डोंट हैव वर्ड्स टू एक्सप्लेन अबाउट दिस प्रोडक्ट, दिस इज अ मस्ट हैव फ्रॉम माई एंड टू यू। सो वी हैव रीच्ड टू एन एंड ऑफ दिस मंथली फेवरेट फ्रॉम द मंथ ऑफ मे, और जाते जाते मैं आपको एक मेरा फेवरेट फेस वॉश रिकमेंड करना चाहूँगी, विच इज दिस काया soothing face wash. It claims that it has glycerin and vitamin B3. It is soap free and it is for all skin types. I really have no idea about other skin types, but हाँ, मेरी skin dry है and मैंने अपनी skin पे इसे काफ़ी अच्छे से use करा है। It's been 2 months की मैं इसे use कर रही हूँ, and this work really well. As you can see here, आपका जो भी मेकअप प्रोडक्ट होता है, जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होता है फेस से, बहुत ही अच्छे से रिमूव कर लेता है ये। एंड दिस इज़ ऑल्सो नॉट वेरी कॉस्टली। मैंने जब इसे परचेज करा था देन आई बॉट इट फॉर सम 90 और 100 रुपीज़, बट दिस वर्क रियली गुड। सो गिव इट अ ट्राई एंड यू विल नॉट रिग्रेट, ट्रस्ट मी। ऑलराइट, सो दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो गाइज। आई होप यू एंजॉयड वॉचिंग दिस एंड दिस वीडियो वॉज इन्फॉर्मेटिव फॉर यू। इफ़ यू रियली फेल्ट सो, don't forget to hit the like button, share and subscribe this video as well. We will meet up real soon with a new video. Till then, take care. Bye bye. Jai Hind.